दोस्तों ये लड़का बाइक को इस किन्नर के आगे लगा देता है। तब ये किन्नर कहती है क्या बदतमीजी है, ये बीच रास्ते में बाइक लगा दी। तब ये लड़का कहता है बाइक बीच में इसलिए लगाई है क्योंकि तुझसे बात करनी है। तो ये किन्नर कहती है क्या बात करेगा बोल। तब ये लड़का कहता है यहाँ नहीं बाइक पर बैठ समझाता हूँ। तब ये किन्नर कहती है तू जैसा समझ रहा है ना वैसी नहीं हूँ, मैं चुपचाप चला जा यहाँ से वरना अच्छा नहीं होगा। तब ये लड़का कहता है तुम किन्नर भी ना पैसे नहीं देखोगी, जब तक बात नहीं मानोगी ये ले आधे पैसे और काम होने के बाद दूंगा। फिर ये किन्नर पैसे को फेंक देती है और इसके थप्पड़ मारकर चली जाती है। तब ये लड़का कहता है तुझे देख लूंगा। उसके बाद ये किन्नर कुछ दिनों बाद यहाँ खड़ी होती है, तभी वहाँ ये लड़का आ जाता है। अब इस लड़के ने इस किन्नर के साथ कुछ ऐसा किया जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले प्रभु हनुमान जी का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख देना। फिर ये लड़का किन्नर से कहता है मैं तुम्हारा टेस्ट ले रहा था, तुम उस दिन मेरी कंपनी में नौकरी के लिए आई थी ना, तो लोगों ने तुम्हारे बारे में मुझे बहुत गलत बताया था, इसलिए मैंने तुम्हारा टेस्ट लिया था जिसमें तुम पास